जहाँ पर पाउडर डालते हैं वहाँ पर, फिर इसको क्लोज, पावर ऑन करना है। यहाँ पर टाइम सेव के नीचे टफ क्लीन है, उसको 3 सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड, तो TCL लिख के आ यहाँ पे जाएगा। क्लिक करेंगे। नहीं ऊपर वाला अच्छा, टाइम अच्छा। सेव की जगह इसको हाँ। 3 सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड, ठीक है। TCL आ जाएगा। ठीक है। और फिर स्टार्ट 1 घंटा 23 मिनट चलेगा, अच्छा, या अच्छा, 1 घंटा 14 मिनट का वो उसमें cleaning है। कपड़े उपड़े कुछ नहीं होने चाहिए। नहीं होना चाहिए, लेकिन कभी कभार अगर होता है ना कि ज़्यादा गंदगी है अंदर, हम्म। वो ई एरर आ गया तो यहाँ से